तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मेरे सामने एक इंडक्शन कुकटॉप। देखिए, ये जो इंडक्शन कुकटॉप है वो हमारा बजाज ब्रांड की इंडक्शन कुकटॉप है। तो देखिए, यहाँ पर कस्टमर की कहना है इस इंडक्शन कुकटॉप में सप्लाई देने के बाद ये जो इंडक्शन कुकटॉप है वो हमारा कटर कटर ऐसे मतलब साउंड कर रहा है। तो इसमें जो मेन दिक्कत है वो हमारा बहुत ही ज़्यादा हमिंग साउंड निकल रहा है। तो ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है इस इंडक्शन कुकटॉप में। कस्टमर की कहना है बाकी से मतलब पानी भी उबल रहा है, सब कुछ सही है, लेकिन इसके अंदर से बहुत ही ज़्यादा साउंड निकल रहा है। तो मैं यहाँ पे सप्लाई में आप लोगों को लगा के एक बार चेक करता हूँ। देखिए, यहाँ पर मैं सप्लाई दे रहा हूँ। देखिए, तो आपने यहाँ पे सुना होगा साउंड किया। देखिए, मैं यहाँ पे ऑन कर रहा हूँ। देखिए, और फंक्शन में प्रेस के तो यहाँ पर आप सुन सकते हैं कैसे कैसे इस इंडक्शन कुकटॉप के से अंदर की साउंड निकल रहा है। देखिए, तो आप सुन सकते हैं। तो चलिए इस तरह से मैं इसको ओपन कर देता हूँ। देखिए, इसमें प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम कहाँ है। देखिए, जब भी हमारा इंडक्शन कुकटॉप साउंड करता है तो इसमें जो दिक्कत आता है, जो हमारा कूलिंग फैन होता है। देखिए, तो इसमें जो कूलिंग फैन लगा हुआ है इसका जो बुशिंग है वो हमारा ख़राब हो चुका है। तो इस कूलिंग फैन को हमें रिप्लेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कूलिंग फैन है वो हमारा ख़राब हो चुका है। तो सप्लाई को हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं। देखिए, तो मैं यहाँ पे सीलिंग मतलब यहाँ पे कूलिंग फैन को कैसे चेक करते हैं इसको बताऊँगा। देखिए, तो देखिए यहाँ पर तो आप यहाँ पर फैन को ऐसे देखिए, पंखा को ऐसे हिलाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। देखिए, इसमें बहुत ही ज़्यादा लॉस हो चुका है। देखिए, ये जो पंखा है देखिए हमारा ऐसे ओपन देखिए ऊपर नीचे हो रहा है। देखिए, तो इसको नीचे होने के कारण जो इसमें जो बुशिंग लगा होता है ये बुशिंग हमारा ख़राब हो चुका है। तो इसमें जो ये देखिए, तो ये वाली जो कुल मिला के जो फैन यहाँ पे लगा हुआ है ये कूलिंग फैन हमारा ख़राब हो चुका है। तो इसको हम निकाल के दूसरा कूलिंग फैन लगा के मैं आप लोगों को इस चीज़ को कंफर्म करूँगा। सिर्फ इसी की प्रॉब्लम से हमारा इस इंडक्शन कुकटॉप में साउंड आ रहा है। तो मैं आप लोगों को इस चीज़ को कंफर्म करता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर फैन के जो कनेक्टर यहाँ पे लगा हुआ है इसको देखिए, यहाँ पर इस वाले जो फैन देख पा रहे हैं ये हमारा नया फैन है। इसको हम लगा देंगे और इसको लगा के हम चेक करेंगे जो हमारा मतलब इंडक्शन कुकटॉप में जब भी ऐसे साउंड की प्रॉब्लम आता है तो हमारा बेसिक जो प्रॉब्लम आता है वो हमारा जो कूलिंग फैन होता है वो ख़राब होता है। तो इसको हम चेंज कर देंगे। देखिए, यहाँ पर ये वाले कूलिंग फैन को मैंने यहाँ पे असेंबल कर दिया। अब यहाँ पर कनेक्टर को सेट करेंगे। देखिए, अब देखिए यहाँ पर मैं इंडक्शन कुकटॉप को सप्लाई दूंगा। पहले तो हमारा इससे हमारा साउंड निकल रहा है। अब यहाँ पर हम टेस्ट करेंगे जो हमारा साउंड वो निकल रहा है यहाँ पे। तो देखिए, हमारा जो इंडक्शन कुकटॉप से हमारा पहले जो साउंड निकल रहा था वो अब यहाँ पर साउंड निकल नहीं रहा। इसमें जो मेन प्रॉब्लम था वो हमारा कूलिंग फैन जो है वो हमारा ख़राब था। इसको जो बुशिंग था वो ख़राब हो चुका था। इसके लिए हमारा जो कूलिंग फैन है वो हमारा साउंड कर रहा था। चलिए आज के लिए इतना, मिलते हैं आने वाली वीडियो के साथ।